हाय गाइस, आज हम कफ के बारे में डिस्कशन करेंगे। कफ कैसे फैलता है, कफ का माने कॉज क्या होता है, इसका ट्रीटमेंट क्या है, इसमें कौन सा मेडिसिन प्रेस्क्राइब कर सकते हैं, इसके बारे में जानते हैं। माय नेम इज़ डॉक्टर सतीश कुमार। मेरा चैनल का नाम है डॉक्टर सतीश कुमार मेडिकल वाला। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आइए जानते हैं कफ कैसे होता है, इसका कॉज क्या है। कफ जो होता है दूसरी बीमारियों का एक सिम्टम्स होता है। इसका कॉज हो सकता है जैसे एलर्जी हो गया, कॉमन कोल्ड हो गया, निमोनिया हो गया, इन सब कारण से हो सकता है कफ। कफ में लंग्स इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन के कारण भी कफ होता है। कफ का टाइप भी होता है। कफ कितने प्रकार के हो सकते हैं, जैसे ड्राई कफ होता है जिसे सूखी कफ बोला जाता है। मॉइस्ट कफ होता है जिसमें वल्गम आता है यानी स्पॉट आता है। उसके बाद में हुफिंग कफ होता है। हुफिंग कफ में बोला जाता है यानी जब कफ आएगा पेशेंट को तो हुफ हुफ की साउंड आता है। उसमें मॉइस्ट स्पॉट में भी आता है थोड़ा। ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से फैल सकता है, यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन में भी जा सकता है हुफिंग कफ, क्योंकि ये बैक्टीरियल होता है और कभी कभी क्रोनिक होने पर वायरल भी हो जाता है। इस कंडीशन में अब ड्राई कफ क्यों हो जाता है। ड्राई कफ में जो कोई पेशेंट क्या होता है, कभी कभी उसका स्पॉट में आता है, लेकिन उसमें क्या करता है, गर्म पे मटेरियल चाहे कोई भी सब्सटेंस ज़्यादा यूज करने के कारण उसका कफ होता है जो सूख जाता है। सूख जाने के कारण वो ड्राई कफ हो जाता है, यानी खांसी जो आता है पेशेंट को, कॉफिंग करेगा तो उसका स्पॉट नहीं आएगा क्योंकि लंग्स जो होता है कोलैप्स होने लगता है। उस कंडीशन में उसके चेस्ट में पेन होने लगता है। तो पेशेंट को इन बातों को ध्यान रखना चाहिए। जैसे ड्राई कफ, ये तो ड्राई कफ का हो गया इंस्ट्रक्शन। उसके बाद में आता है मॉइस्ट कफ। मॉइस्ट कफ में क्या होता है, पेशेंट का जो होता है स्पॉट में आएगा, जोर जोर से खांसी करेगा तो उसमें वॉल्गम लार्ज अमाउंट पे आता है। हुफिंग कफ होता है। हुफिंग कफ में खांसते वक्त हुफ हुफ की साउंड आता है। इन सब ये जो डेंजरस होता है पेशेंट के लिए। उसके बाद में हम पेशेंट को क्या एडवाइस दे सकते हैं। पेशेंट को हल्का गर्म पानी लेते रहना चाहिए। स्पाइसी एंड फ्राइड फूड लेना से बचना चाहिए। उसके अलावा हाइजीन मेंटेन करना चाहिए। ये हो सकता है ड्राई कफ का, चाहे हुपिंग कफ है और जो होता है मॉइस्ट कफ के लिए पेशेंट को ये प्राइमरी। अब जानेंगे ड्राई कफ को कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जैसे एस्कॉर्डिल सिरप आता है ड्राई कफ के लिए, ये ले सकते हैं। इसमें ग्लिंकट्स आता है, इस सिरप को हम प्रेस्क्राइब कर सकते हैं पेशेंट को यदि ड्राई कफ है। ड्राई कफ के साथ में पेशेंट को अगर फीवर है तो पैरासीटामोल, चाहे उसमें पेन भी आ रहा है तो डाइक्लोफेनेक ले सकते हैं, जो पेशेंट के लिए रिलीफ होता है। इसके अलावा होता है मॉइस्ट कफ में आता है ग्लिंकट्स BM, यानी उसमें स्पॉट मारा है। ग्लिंकट्स L भी आता है, उसको ले सकते हैं। और ज़्यादा अगर हुफिंग कफ टाइप का हो रहा है तो एल हिस्टमॉन्ट भी ले सकते हैं, जो लिवोसिट्रीजिन मॉन्टेलिकास्ट का इसके साथ कॉम्पोजिशन होता है, जो पेशेंट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। अगर उसमें बहुत ज़्यादा अगर फीवर है तो सॉलिन कोल्ड आता है और दर्द भी है तो इसको दे सकते हैं, जिससे पेशेंट को रिलीफ हो सकता है। इसके साथ ही पेशेंट को बचना चाहिए ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से, क्योंकि ये वायरल भी हो सकता है जो लॉन्ग टाइम ले सकता है पेशेंट को ठीक में होने में, चाहे उसको रिवाइव होने में। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।